हेलो दोस्तों, आज अपन सिस्को 1900 सीरीज़ का राउटर की पावर सप्लाई चेंज करेंगे। पावर सप्लाई चेंज करने से पहले अपन को राउटर की जितने भी प्लग्स रहते हैं वो पूरे निकाल लेना है और राउटर को एक खाली जगह पे रख लेना है जिसमें कि पावर केबल और बटन पूरी बंद रहें। और अपन को आराम से उसके राउटर के पूरे नट खोल लेना है। पीछे साइड इसके पूरे नट रहते हैं, 4 नट रहते हैं और साइड में भी उसके नट रहते हैं। तो अपन को जल्दी से नट पूरे उसके स्क्रू पूरे खोल लेते हैं। 4 स्क्रू अपने पीछे रहेंगे और साइड में भी स्क्रू लगे रहते हैं। मैंने ध्यान नहीं दिया था, आप लोग कृपया ध्यान दे के आराम से खोलें। और इसका मेरा राउटर का फ्रंट पैनल खड़ा हुआ है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आपको केयरफुली करना है जिसमें कि आपका कोई नुकसान ना हो। ये तो राउटर का हमारा पहले से निकला हुआ था जी, सामने से ऐसे दिखता है। इसको आराम से आप लोग खोलिएगा और एक अपन को स्क्रू ड्राइवर, एक ब्रश की ज़रूरत पड़ेगी और एक इसके साथ जो पावर सप्लाई नई वाली है वो अपन को इंस्टॉलेशन करने के लिए चाहिए रहेगा। इसके पूरे पीछे के पोर्ट्स आराम से, जिसमें कि कोई भी दिक्कत ना आए जब अपन लोग वापस से लगाएंगे, इसको पावर लगाएंगे। मेरा राउटर तो चलते चलते अपने आप बंद हो गया था, तो इसकी पावर सप्लाई चली गई थी, तो मैंने पावर सप्लाई नई वाली मंगाया हूँ और दूसरी पावर सप्लाई लगा रहा हूँ। तो आप लोगों को ये ध्यान में रखना है कि पावर सप्लाई आराम से खोलना है। अपन को पूरे स्क्रू देख लीजिए, साइड से नीचे दाएं बाएं जहाँ पे भी स्क्रू लगे हो, स्क्रू ड्राइवर से पूरा खोल लें अपन। और ये देखिए साइड से बहुत टाइट है, मेरे को बड़ा वाला स्क्रू ड्राइवर यूज़ करना पड़ेगा, छोटे वाले स्क्रू ड्राइवर से काम नहीं चलेगा। जल्दी से मैं इसको खोल लेता हूँ पावर सप्लाई को, सॉरी साइड के स्क्रू को। उस साइड भी स्क्रू लगे हुए हैं, देखिए स्क्रू नई राउटर में बहुत स्क्रू लगे रहते हैं, ये तो मेरा पुराना हो गया है तो कम स्क्रू लगे हुए हैं। ये देखिए तभी पूरा प्रॉपर कसा हुआ है, इसमें कोई असमंजस की बात नहीं है कि इसका स्क्रू ढीला लगे हुए हैं। इसे प्रॉपर वे में अपन को कसना है। ये देखिए अब साइड से अपन को ईज़िली अपन लोग इसको स्लाइड करेंगे और ओपन हो जाएगा। अब अपन को उसके बाद राउटर को निकाल लेंगे सामने से। सामने की तरफ निकलेगा, ढक्कन अपन को पीछे पुश करना है जिसमें कि राउटर आराम से आ सके। ये देखिए राउटर बहुत दिनों बाद ख़राब हुआ है, इसमें डस्ट भी काफ़ी जमा हुई है, तो इसको डस्ट को भी साफ करने के लिए आपके पास एक ब्रश होना चाहिए। पावर सप्लाई, ये देखिए बहुत ज़्यादा डस्ट है क्योंकि काफ़ी टाइम से ये ख़राब नहीं होते हैं। अक्सर नॉर्मली कभी ख़राब नहीं होते, लेकिन कभी ख़राब हो जाता है तो अपन को चेंज करना पड़ता है। देखिए मैं ब्रश से पूरा साफ़ कर लेता हूँ जल्दी से, आप लोगों को दिखा रहा हूँ मैं। आप इसको रिपेयर भी करवा सकते हैं पावर सप्लाई को, लेकिन मैं बोलूँगा कि इसको नई पावर सप्लाई लगवाएंगे तो ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि आपका प्लांट जैसे कहीं प्लांट्स में लगे रहते हैं तो आप रिपेयर वाली लगाते हैं तो फिर वो वाली भी प्रॉब्लम आ गई तो फिर आपको तुरंत में दूसरे प्लांट में भागना पड़ता है। इसी कारण आप नई पावर सप्लाई लगाइए, ज़्यादा अच्छा रहेगा। ऐसे राउटर में प्रॉब्लम्स बहुत कम आती है। इस सिस्को का राउटर है जी हाँ, इसमें एक साइड में एक फ़ैन दिया हुआ है, एक रैम लगाने का स्लॉट बना हुआ है जिसमें आपको स्पीड बढ़ाना है तो आप बढ़ा सकते हैं। जल्दी से मैं पावर सप्लाई का एक स्क्रू है, इसको खोल लेता हूँ और ये लॉक है, इसमें पावर आई है, ये देखिए मदरबोर्ड से। और इसके पीछे केस रहता है, उसको आराम से खोलना। ये देखिए ये यहाँ पे हैंडल फंसा रहता है बटन के थ्रू, तो आपको आराम से खोलना, नहीं तो बटन भी उखड़ सकती है। मैंने तो बहुत आराम से निकाला हूँ, लोग भी आराम से केयरफुली निकालिए। और ये देखिए यहाँ पे ये पावर है, ये देखिए पावर सप्लाई निकल के हाथ पे आ गई है। अब दूसरी पावर सप्लाई को खोलता हूँ और दूसरी पावर सप्लाई को लगाता हूँ, उसको साफ कर लीजिए अच्छे से ब्रश से। अब मैं आपके सामने लेके आता हूँ जो नई वाली पावर सप्लाई है,
ये देखिए, ये पावर सप्लाई मेरे पास आई है, इंदौर से सर ने भेजी है। और उसको मैं जल्दी से ओपन कर लेता हूँ, ओपन कर ले रहा हूँ। तो कंटिन्यू करते हैं अपन पावर सप्लाई को लगाने के बाद। उसको पावर सप्लाई में लगा देता हूँ। ये देखिए, पावर सप्लाई मैंने आराम से लगा दी। नहीं, पावर सप्लाई यहाँ पर जो नट है इसको भी है ना कसना है अपन को प्रॉपर वे में। इसको कट बने हुए हैं, वहाँ पे इसको कट लगा देना है। और ये मैंने कस दिया जल्दी से पावर सप्लाई को कर दिया हूँ। इसको मैं अब जो पीछे का है, ये देखिए, इसका ये पैनल है, इसका बैक का पैनल है, इसको भी मैं साफ़ कर देता हूँ। अब ये बैक पैनल को साफ़ करने के बाद इसको मैं लगा दूँगा अच्छे से। ये पूरा साफ़ कर दिया हूँ मैंने। अब इसको मैं लगा देता हूँ। ये देखिए, पूरा साफ़ करना है आपको। इसका जो ढक्कन है आराम से लगाना है अपन को, जल्दबाजी नहीं करना है, नहीं तो दिक्कत हो जाएगी अपन को। ये लग गया है अपना ढक्कन आराम से, कोई टेंशन नहीं। बाकी अपन को नट कस देना है, जल्दी से अपन नट कस देंगे, स्क्रू कस देंगे अपन। स्क्रू कस दीजिए। आपका पावर सप्लाई चेंज हो चुकी है, आप लगा के देख सकते हैं।